Hey, Gurjeet. Hello, sir. Good evening, Hi, everyone. good evening. Good evening. I know you all must be waiting for the event to start. आप सभी वेट कर रहे होंगे इस इवेंट के स्टार्ट करने का. We are just waiting for few more minutes and then we'll start with the event. Right. So has our guest of honor joined? Not yet, I think. Okay, cool. So I can see Mr. Ramkishan and Mr. Patil, Ms. Chanchal, Jyotsna, Pooja. Ek request hoga ki as and when we have the guest coming in and we start the program, kindly, if you all can, put on your video, that will be very nice. I can see Ram Kishan ji and his wife. They have joined. So nice to see them. They are so they joined so early for the session. They are the young couple. Yeah, they are the youngest couple we have. Ram Kishan ji and ma'am ko namaste. Hum logon ki taraf se thank you. Aap dono ne join kiya. Aap dono ko dekhe bahut acha laga. Aise hi aap logon ka aashirwad hamare saath bana rahega. To hum aur aage ja sakte hain aap logon ke aashirwad se. Is Jayesh there? No, I don't think he has joined yet. यार ये इंडियन स्टैंडर्ड टाइम हमको पसंद नहीं आता, but great, आप लोग जो हैं प्लीज जुड़े रहें. आप and this is excellent practice to be in time a little before time, and it's really very very nice because it shows that you respect time. And you respect others and you respect yourself. So ye bahut achhi cheez hai. So thank you very much for joining and just be there. We are celebrating Mother's Day, but I think every day is Mother's Day. If the mother is not there for one day, everybody has a major, major problem. So, but yeah, you have to take some days to celebrate. So this is one of those days. So great. Did I just notice our chief guest joining? Our guest of honor joining is, have you joined in the name of your better half or your, my apologies, your worse half? You are I am the best half, I'll say. Are you able to hear me? Yes, we can. Aap log sab Miss Damdeo ko, Miss Preeti ko sun pa rahe hain? Yes, sir. Okay, so in the interest of time, we are 50 of us. So great, Preeti. I think I'm a little older to you. My name is Inderjeet Maitra. I'm the MD of Expressions. I work very closely with Jayesh Kothari. So I'm taking the liberty of calling you Preeti, if that's acceptable to you. I trust. Absolutely. That. Absolutely. Great. Pleasure. Great. Perfect. तो ऐसा करते हैं, आज का कार्यक्रम बढ़ाते हैं. आज संडे है, आप सबने अपना टाइम लगाया, इसको वर्थ सोचा और आए, तो कुछ सुनेंगे कुछ सुनाएंगे. लेकिन जैसी हमारी प्रथा है कि कोई भी अच्छा काम चालू करते हैं तो उसके पहले हम एक छोटा सा लैंप जलाते हैं. तो भले ये ऑनलाइन प्रोग्राम हो तो कौन कहता है दुनिया ऑनलाइन में हम लैंप नहीं चला सकते हैं. तो लैंप भी थोड़ा अलग होगा, इंडियन लैंप है, चाइनीज नहीं है. तो इसको जला के मैं मिस नामदेव का, प्रीति जी का मैं आई वेलकम हर. पार्डन माय हिंदी इज गुड बट समटाइम्स इट लीव्स मी. और जो हमारे सब साथ लगे हुए हैं, जुड़े हुए हैं, उनका भी मैं बहुत स्वागत करता हूं. आई होप यू कैन सी माय लैम्प. सो जस्ट इमेजिन दिस इज अ लैम्प इन द दिस थिंग ऑफ माता सरस्वती एंड वी गो ऑन विद दैट. राइट, सो थैंक यू. So without much ado, I will be speaking in English. Is that acceptable to all? I can speak in English and I can speak in full Hindi. So, थोड़ा सा चैट पे बताइए. If it's only English, give me a thumbs up. If it's English, give me a thumbs down from a few people so that I can understand. It can be mixed, sir. चलेगा. हिंदी सर, हिंदी. चलिए, बहुत बेहतरीन. आपको समझ में आएगा पूरा, ये मेरा विश्वास है. थोड़ा आप फाइट मारिए, थोड़ा मैं फाइट मारता हूँ. Okay, so it was in the year 1994 mein pehli baar Miss Aishwarya Rai Miss World bani.
और मैं तब चंडीगढ़ में था, मैंने वहां पहली बार देखा, बहुत अच्छा भी लगा। और बट मैंने एक फ्रेज सुना, ब्यूटी विद ब्रेज्स, तो मैंने बोला यार ये तो बहुत सही है। आई ऑलवेज थॉट इंडियन वुमेन आर द मोस्ट ब्यूटीफुल इन द वर्ल्ड। आई हैड द प्लेजर टू ट्रैवल अक्रॉस द वर्ल्ड बाय देम। सब्सिक्वेंटली आई वर्क इन सिंगापुर, आई वर्क इन पेरिस, एंड आई रियली फील दैट इंडियन वुमेन आर द मोस्ट ब्यूटीफुल। बट मुद्दे पे आते हैं, तो इट वॉज ब्यूटी एंड ब्रेज। लेकिन 94 का वक्त थोड़ा, इट वॉज ईजियर, इट वॉज बेटर, सोशल मीडिया नहीं था, उतने डिस्ट्रैक्शंस नहीं थे, टीचर माँ, टीचर हो या माँ बच्चे को जोर से चापड़ मार भाड़ सकती थी, और उसमें ना तो कोई पुलिस का और ना कोई टेंशन होता था। ड्रग्स का प्रॉब्लम उतना नहीं था। फास्ट फॉरवर्ड, हाउ हैज द वुमेन्स रोल चेंज्ड? ब्यूटी है, ब्रेन्स भगवान ने दी है, बट टुगेदर विद दैट नाउ दे हैव टू बी द फ्रेंड ऑफ द सन, दे हैव टू बी द कॉन्फिडेंट ऑफ द डॉटर। लड़के का दोस्त होना पड़ेगा, ताकि लड़का अगर कुछ कर रहा है वो अपनी माँ को बता सके कि ये हो रहा है, ये सही हुआ या नहीं हुआ। उस समय भी था, आज भी है, कोई भी लड़का नहीं डेयर से, अगर कुछ एक्सेप्शंस होंगे तो वो एक्सेप्शंस होंगे, बॉयज आर क्लोजर टू देयर मदर्स। नाउ गर्ल्स हैव टू, उनका कॉन्फिडेंट होना चाहिए, उनके आज बॉयफ्रेंड्स होते हैं, उनके अलग अलग वो होते हैं, कोई भी इन्हें हाथ उठा के नहीं बोल सकता हमारी बच्ची बहुत अच्छी है, सब अच्छे हैं, गर्लफ्रेंड जिस बॉयफ्रेंड जिसका हो वो खराब नहीं है। बट द वर्ल्ड इज चेंजिंग, सो द मदर नीड्स टू बी अ कॉन्फिडेंट कॉन्फिडेंट वो, ताकि लड़की को इतनी हिम्मत हो, इतना भरोसा हो कि वो अपने मदर के साथ शेयर कर सके। एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट, द मदर ऑल्सो नीड्स टू अर्न, because earlier our needs were small, our wants were small, now needs and wants have all gone up. So today's new mom, beauty, brains, empathy, earning member of the family, and if I dare say the head of the family. But aap humko nahi sunne aaye hain, aap Preeti ji ko sunne aaye hain, so let me tell you about Preeti ji. She's a woman of remarkable achievement, she's a multifaceted career. So she's ticked the beauty by becoming the Mrs. Face 2000, which is a fantastic accolade for any woman. She works with Accenture. Jinko Accenture ke baare mein nahi pata hai, it is the third or the fourth largest firm in the world. Jitni aapki IT chal rahi hai, itna main bahut usse keh sakta hoon, bahut confidence ke saath keh sakta hoon, ki agar bank mein aapka koi banking ka khata hai, agar aapka इंटरनेट चल रहा है, अगर आप कोई सा भी आईटी का ऐप यूज कर रहे हो, उसके पीछे हो सकता है 50% के ऊपर चांस है कि उसमें एक्सेंचर लगा हुआ है। इतनी बड़ी कंपनी है, बहुराष्ट्रीय कंपनी है, और इंडिया में उसका बहुत बड़ा सोर्स है, बहुत बड़ा योगदान है। शी इज अ मॉडल, एंड ऑब्वियसली बिकॉज शी इज सक्सेसफुल, शी हैज अ वेट, शी इज अ सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर, शी इज वाइडली कमिटेड एंड एक्नॉलेज्ड ऑफ हैविंग work for equality, she has got awards on that field. She promotes diversity. Jitne log utne tarike ke soch, utni soch aur utne tarike ke, like there is a different thought, there is a different process to everything today. So Preeti is at the vanguard, she is in the front, wo un cheez ko aage badhane ki koshish karti hai. Amongst all these professional accomplishment, Preeti considers her most significant role to be that of a mother, and she is admired for gracefully balancing her professional and personal life. So welcome Preeti to this forum. Thank you very much for agreeing to speak with us. So now I keep myself on mute, and I do not know if Jayesh, you wanted to welcome her, or I pass it straight to Preeti. Tell me Jayesh. It's over to you, madam. Now I don't have any words to for after Anjali sir. So it's great welcome to you on this particular forum. Aaj hum aapko sunne aaye hain. Thank you so much. Thank you, Jayesh ji, and thank you so much, sir. Matlab itna beautifully mera introduction to shayad मैं खुद भी नहीं दे सकती, honestly speaking. So by the time I speak, I would request Vasuji if you can just pull up the slides. So till the time slides are coming up. I thought I'll just tell once again. So like rightly stated by sir, Accenture is number three in the world, and not only IT, anything to do with Facebook, Snapchat, any social media, accounting, location moderation, Google, etc., everywhere
उन सब जगह पे एक्सेंचर का हाथ कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ अंश में है. सो एक्सेंचर इज लाइक वर्ल्ड वाइड कंपनी एंड थैंक्स सो मच एंड आई एम रियली ग्रेटफुल दैट आई एम अ कॉर्पोरेट पर्सन देयर एंड आई एम वाइस एक्सेंचर ऑर्गेनाइजेशन. उसके अलावा एज ही स्टेटेड आई एम मिसेस प्लेस ऑफ इंडिया 2020. अगेन आई एम वेरी हैप्पी एंड प्लीज दैट पीपल रियली नॉमिनेटेड मी. दे रियली थॉट दैट आई कुड बी वन लीडर हु कैन एक्चुअली शो इंडिया अक्रॉस द वर्ल्ड एज द फेस ऑफ इंडिया. And I'm the equality champion. I try to take all the thought process, etc., on things. Inclusion and diversity is one of my core thing which I work on. मैं चाहती हूँ कि हम सब लोग अलग अलग जो विचारधारा हैं चीजें हम सबको साथ लेके चलें, because सबको मिला के ही अलग अलग रंग से ही गुलदस्ता ज़्यादा खूबसूरत होता है. Okay, so now quickly go to the next slide and what I was speaking about myself. आज का agenda हम discuss करते हैं. तो introduction हो गया अभी और हम डिस्कशन करेंगे कुछ और नहीं, हम डिस्कशन करेंगे. ये सिर्फ एक तरफ की बात नहीं रहेगी, इसलिए मैं चाहूंगी कि व्हेनेवर वी आर स्पीकिंग आप लोग अनम्यूट होके डिस्कशन करेंगे तो इस बात का मजा कुछ ज्यादा आएगा जो भी हम करना चाहते हैं, जो हम बात करना चाहते हैं, जो आज की समस्या है या जो आज की चीज है उसको हम समझें. एंड सबसे पहले आई वॉन्ट टू विश ऑल ऑफ यू फ्रॉम माई साइड, फ्रॉम ईच अदर, फ्रॉम ट्रांस ओशेनिया अ वेरी हैप्पी मदर्स डे. Since morning, I've been missing my mother. I lost her last year. So, मैंने अपनी मदर को लास्ट ईयर खोया था और मैं सुबह से आज उनको इतना मिस कर रही हूँ क्योंकि आई थिंक मदर की जगह कोई नहीं ले सकता. अगर हम अगली स्लाइड पर चलेंगे तो मेरा आपसे एक छोटा सा सवाल है उसमें कि माँ शब्द के सुनते से ही आपके दिमाग में क्या आता है? हाँ जी, माँ के लिए मैम कितना ही कुछ भी बोल लूँ उनके लिए कमी है. वो माँ से बढ़कर कोई चीज है ही नहीं दुनिया में मेरे लिए. मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से मैम अब आदर करने जानता मैं. मेरी माँ बहुत सपोर्ट करती है हमेशा, कभी किसी काम करने में ये अभी तक बहुत सपोर्ट किया है. आई मिस यू मॉम. मॉम हम मैम हमारा है बेंगलोर में बट मेरी माँ है बिहार में. बहुत आज मिस कर रहा हूँ मॉम को. आपकी आंखों में मुझे वो दिख रहा है सर बहुत. और कोई कुछ बताना चाहेंगे? माँ आप माँ शब्द सुनते से आपको कैसा लगता है, कैसा महसूस करते हैं आप? हम उनके हाथों का खाना. उनके हाथों का खाना, अरे उनके हाथों का खाना तो सबसे बेस्ट है मैम. बिल्कुल बिल्कुल सही. माँ के हाथ का स्वाद कहीं वो भूल ही नहीं सकते कभी. जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल. अभी एक कोई और सर कुछ कह रहे थे, मैं सॉरी नाम नहीं देख पा रही हूँ बिकॉज स्क्रीन पे मेरे पास नाम नहीं आ रहे. अभी आप एक जने और कुछ माँ के बारे में बता दे. ब्लू शर्ट में कोई सज्जन थे जिसका नाम सुनते से ही चेहरे पे मुस्कान आ जाए. हाँ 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 बहुत ही खूबसूरत बात बोली आपने. अभी रेड कुर्ते में भी कोई मुझे दिखे थे सर, कुछ बोलना चाह रहे हैं? मैम परमेश्वर को किसी ने नहीं देखा. परमेश्वर हर जगह हो भी नहीं सकता, तो परमेश्वर ने बनाया माँ को. तो माँ जो है साक्षात परमात्मा का रूप है और सदैव हमारे सबके साथ रहते हैं. जब माँ हमारे बीच नहीं होती तो हमें ऐसा लगता है जैसे हमारा परमेश्वर हमसे रूठ गया हो, मगर उसका आशीर्वाद सदैव बना रहता है, साथ साथ रहता है. तो इसीलिए माँ जो है धरती का भगवान है, पिता जो है धरती के भगवान है, और इनका सम्मान करें सभी और इनका आशीर्वाद सदैव बना रहे, इनकी दुआएं बनी रहे, तो आदमी बहुत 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 तरक्की करता है और बहुत उम्र दराज भी रहता है. तो इसलिए माँ का तो जितना भी वर्णन किया जाए शब्द कम पड़ जाएंगे, तो इसमें कोई वर्णन नहीं किया जा सकता जी. भगवान का दूसरा स्वरूप है माँ, और माँ शब्द सुनते ही, माँ शब्द सुनते ही हृदय के अंदर ममता सी आ जाती है. बड़े से बड़ा पुरुष हो चाहे जितने मर्जी उम्र का हो, लेकिन जब वो माँ कहता है तो बच्चा बन जाता है बिल्कुल. तो माँ के लिए कुछ ज्यादा नहीं कह पाएंगे क्योंकि बहुत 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 है कहने को, समय कम है. तो आपका ये जो माँ शब्द है ये इसकी तो खैर व्याख्या करनी बहुत बहुत बड़ी बात. बिल्कुल सही, आपने इतना खूबसूरत चीज बोला. जी जी बोलिए, आप कुछ कहना चाह रही थी जी. हाँ
हाँ जी मैम बोलिए, येलो कुर्ता। मैं येलो कुर्ता yes. मैं नाम नहीं जानती इसलिए मेरे को बोलना yes, पड़ रहा है। मैम माय नेम इज चंचल शर्मा। हाँ जी चंचल जी। मैम मेरा मानना ये है कि जो माँ शब्द है वो इंडिया के मदर ऑफ नेचर को इंट्रोड्यूस करता है, और माँ पे इसलिए क्योंकि कुछ नहीं लिखा गया क्योंकि माँ में सब कुछ समाहित है। एक लौता ऐसा हमारा राष्ट्र है जहाँ माँ को भगवान से ऊपर दर्जा दिया जाता है। भगवान भी ये कहते हैं कि माँ को बना के मैं बेरोजगार हो गया। तो मैंने एक धरती पे आपके पास एक जो आपके पास इनविजिबल नहीं बल्कि जो आपको तो आप कोई हो ना हो कोई सी भी परिस्थिति हो आपके साथ माँ है तो सब समझ जाता है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। कोई और कुछ कहना चाहेगा? बिकॉज माँ ऐसा है कि हम शायद आज से व्याख्या शुरू करें, हम शायद दो दिन तक व्याख्या करते रहें क्योंकि वो शब्द इतना खूबसूरत। कहने के लिए सिर्फ एक शब्द है, माँ आ की मात्रा चंद्र बिंदु, लेकिन उसमें पूरा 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 धरती समाई हुई है। होल वर्ल्ड इज द मॉम इज एवरीथिंग इन आवर लाइफ। एब्सोल्युटली मॉम इज एवरीथिंग इन आवर लाइफ, दैट्स ट्रू। मैं तो सिर्फ इतना कहूंगी कि ये दिल को छूने वाला शब्द है। किसी ने कहा था मुस्कुराहट लाने वाला शब्द है, गम को भुलाने वाला शब्द है, प्यार का एहसास कराने वाला शब्द है। और ये वो शब्द है जो डर को भगाता भी है। जब भी हमें डर लगता था माँ के आंचल में छुप जाते थे। सो आई थिंक माँ शब्द की व्याख्या, और अभी किसी ने कहा था कि माँ शब्द एक्चुअली भगवान ने अपने आप को दिखाने के लिए यहाँ पर माँ को अवतरित किया है। सो आई थिंक हम गॉड को ही देख सकते हैं, माँ को देख सकते हैं। तो हम ये सब समझते हैं कि माँ कितना ही खूबसूरत शब्द ही नहीं, कितनी बड़ी चीज, कितना बड़ा उसके पीछे एक सार है, कितना बड़ा चीज, एक सागर की तरह उसमें एक सार है। तो अब हम माँ की वैल्यू जानते हैं, सब जानते हैं, सब समझते हैं। क्या हमारे बच्चे माँ तो समझते हैं, माँ की वैल्यू भी समझते हैं, पर क्या वो इतना हमको हमको समझते हैं? उसके पहले हम इस चीज पे डिस्कशन करें। कैन आई रिक्वेस्ट कि आप चैट बॉक्स में अपने बच्चों की एज का ग्रुप टाइप कर सकें, 10 साल 12 साल 5 साल, उससे आगे हमारा डिस्कशन थोड़ा और आसान हो जाएगा। एंड आई एम सो हैप्पी कि आप सब लोग जो इस तरह से बात करें, जितना हम बातचीत करेंगे ना इस वार्तालाप का, इस डिस्कशन का मजा उतना ही ज्यादा आएगा। 16 years, 14 years, 9 years, very nice. Bhavna ji, 11 years, 22 and 18 years, 14 years, 32, 16. Wow. जब तक ये हम एज देख रहे हैं, can we go to the next slide? तो मैं कुछ बताना चाहूंगी आप लोगों को। One year little girl, so sweet. Okay, जितना मैं अभी तक देख पा रही हूँ, मुझे लग रहा है कि हम ज्यादातर हमारी जो चिल्ड्रन का एज है वो मिलेनियल बल्कि जेनरेशन जेड, जेन जेड है। सब आप सोच रहे हो मैं क्या अजीब अजीब से शब्द कहां से लेके आ रही हूँ। सो आपको थोड़ा बताती हूँ कि जो हम 1946 से 1964 तक हमारे पेरेंट्स, हमारे दादाजी, उस समय के जनरेशन को बेबी बूमर्स बोलते थे। फिर आई जनरेशन एक्स, जिसमें से कुछ हम आप भी हो सकते हैं या हमारे थोड़े से बड़े ब्रदर सिस्टर्स हो सकते हैं जो थी 1965 से लेके 1976 की एज। तो वो जनरेशन एक्स थी। उसके बाद एक नया जनरेशन आया मिलेनियल, जो 1977 से 1996 तक थी। और फिर जहां हमारे बच्चे ज्यादा जिस एज में 1996 से 210 के बीच में एक जनरेशन जेड, जिसको जेंजी कहते हैं आज के जमाने में। अभी ये अजीब अजीब से नाम थे, पर इसमें फर्क क्या है? तो सबसे बड़ा फर्क और महत्वपूर्ण फर्क मैं आपको एक ही चीज बोलूंगी, हर जनरेशन अपने आप को पहले वाली जनरेशन से समझदार समझती है। कितने लोग इस बात को मानते हैं बताइए? हाँ ना, जो भी आप बोलना चाहें, इट विल बी वेरी नाइस टू हियर। बिल्कुल सही जी, सही कहा आपने। एग्री, यस मैम, यस मैम। हम हमेशा हमको लगता है हम उनसे समझदार हैं, उनको कुछ नहीं पता, हमें पता है सब। तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज पे ये फर्क है जी। और बताइए आप कुछ कहना चाह रहे थे जी। मैम उन, और जब हमारी वो एज हो जाएगी ना तो हम फिर उस टाइम ये बोलेंगे कि वो सब कुछ जानते थे, हम वाकई कुछ नहीं जानते थे। बिल्कुल कुछ नहीं, बिल्कुल सही बात चंचल जी, आपने बहुत ही सही चीज बोली है। तो जितने भी जनरेशन की मैं बात कर लूं, सब जनरेशन में हम समझदार है, आपको कुछ नहीं आता। मुझे ये याद है जब मैं छोटी थी बोलती थी मम्मा को मुझे पता है ना आपको नहीं पता, आज मेरी बच्ची मुझे वही बोलती है। तो हर जनरेशन एक दूसरे को यही बोलती आ रही हो, और वही वही आज
थोड़ा सा दुख का कारण है और उसको हम कैसे उस चीज को सुधार सके, वो चीज हम डिस्कस करेंगे। उसके पहले हम समझते हैं कि जनरेशन जेड, जो आज मैंने जो भी यहाँ पर ग्रुप में देखा, ज्यादातर लोग जेंजी बच्चे हैं हमारे यहाँ पर, तो मैं आपको नया वर्ड दे रही हूँ, आप बच्चों से जाके डिस्कस कर सकते हैं कि तुम जेंजी हो, दे विल लाइक इट, राइट। सो जो हमारे जेंजी है वो करीब 38% बच्चे या 40% के आसपास 4 घंटे से ज्यादा मोबाइल देखते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि वो क्यों सोचते हैं, वो हमसे ज्यादा जानते हैं, क्योंकि गूगल, आजकल गूगल ही माता है उनके लिए, सब कुछ दुनिया में क्या हो रहा है उनको वो बताती है, गूगल, यूट्यूब वो सारा ज्ञान देती है, तो उनको लगता है भाई मम्मा पापा की जरूरत नहीं है और ये चीज है। डू यू अग्री, आप लोगों को लगता है ऐसा कुछ कुछ सही है? यस मैम, बिल्कुल सही। अब हमारे परिवार के लोग कम हो रहे हैं, कमरे बढ़ रहे हैं, लोग कम होने के बाद भी दूरियां बहुत बढ़ रही हैं, और उसके लिए मेरे को लगता है कि सबसे बड़ा कारण है ये भी है कि हमारा जेनरेशन जेड के पास, जेंजी के पास बहुत बड़े आयाम हैं, बहुत सारा मोबाइल वगैरह। मैं ये नहीं कह रही इस चीज गलत है, टेक्निक इज वेरी गुड, आज टेक्निक ऐसे मैं और आप आज हम लोग कहाँ कहाँ से जुड़े हुए हैं, किसी ने यूपी से लॉग इन किया है, किसी ने दिल्ली से लॉग इन किया है, किसी ने इंदौर से लॉग इन किया है, मैंने मुंबई से लॉग इन किया। टेक्नोलॉजी बहुत चीज के फायदे भी है। आज मैं आपको जो इतना सब कुछ बता रही हूँ तो शायद मैंने भी कुछ कुछ गूगल सर्च किया होगा, और ऐसा नहीं कि बच्चे हर चीज गलत ही बोलते हैं। सो व्हेन वी अंडरस्टैंड दिस थिंग, तो हम एक छोटी सी छोटी दूसरी बात पे जाते हैं बिफोर वी स्टार्ट आवर डिस्कशन एंड वी कैन गो टू द नेक्स्ट स्लाइड बाय देन। आपने एक चीज सुनी होगी, पूत सुने कपूत पर माता ना सुनी कुमाता, सुना है ये? आपने भजन में भी एक बात सुनी होगी, मेरे ख्याल से बहुत लोगों ने सुना होगा। राइट चंद्र जी, तो ऐसा क्यों बोलते हैं? इसका सिंपल सा एक रीजन है, ये जो यहाँ पर बहुत बड़े बड़े शब्दों में लिखा है मैं उसको पहले पढ़ती हूँ फिर उसको समझाती हूँ। लबों पर उसके कभी बद्दुआ नहीं होती, एक माँ ही है जो खफा नहीं होती। हम कितना भी बोले माँ हम तुझसे ज्यादा जानते हैं, हम झगड़ा कर लें, हम गुस्सा होके बैठ जाएं, लेकिन माँ जो है ना वो दो में गुस्सा होगी पर जाके फिर प्यार करके हमारे अच्छा ही करेगी, वो कभी हमें बद्दुआ नहीं दे सकती। और इसीलिए पूत सुने कपूत पर माता सुनी ना कुमाता, राइट? यस। अभी अब थोड़ा सा इसको आगे बढ़ाते हैं डिस्कशन को, ये सोचते हैं कि क्या हमारे बच्चे भी हमारे बारे में ये सोचते हैं। अब आप ही इस चीज का जवाब दीजिए फिर मैं जवाब देती हूँ। आप ये फोटो देख के समझ में आ रहा होगा, ये नहीं किया, कमरा गंदा है, खाना नहीं खाया, ये क्यों नहीं खाया, बच्चा लड़ाई कर रहा है, बच्चा माँ को सुना रहा है, मोबाइल लेके बैठे हुए, कुछ कुछ सुना सुना सा एहसास किया हुआ सा लगता है आपको? जी बिल्कुल। अब आप लोग थोड़े से अपने एक्सपीरियंस शेयर करें तो ज्यादा अच्छा लगेगा इस चीज को सॉल्व करना हमें, कि ये जो एक एक छोटा सा इश्यू सब कैसे सॉल्व किया जाए। पहले हम इश्यू समझते हैं, क्या बच्चों के लिए हम ड्रैकुला या डायन तो नहीं है, क्योंकि हम उसको बोल रहे हैं भाई कमरा ठीक करो, ये करो, पर ये हम जानते हैं कि माँ कभी कुमाता नहीं हो सकती। तो आपसे जानना चाहूंगी आपके सामने ऐसे 2-3 पॉइंटर्स जो आते होंगे वो मुझे बताएं प्लीज, जो बच्चों के साथ आपकी थोड़ी बहुत बहस होती होगी, भाटी जी या चंचल जी या जो भी, मतलब मेरे को जो yes, नाम याद आ रहे हैं बस। यस मैम, आई एम चंचल गोरी ना। हेलो मैम। हेलो जी, बताएं मैम। हेलो, हाँ जी मैम, आवाज आ रही है? यस मैम, माय नेम इज चंचल गुप्ता, आई एम फ्रॉम सोलन। तो समटाइम ये हो जाता है बच्चों को कोई चीज समझाओ तो वो समझते नहीं है, उनको लगता है कि हम अब बड़े हो चुके हैं, हमें पता है कि क्या करना है क्या नहीं करना है, हम मम्मी से ज्यादा समझदार हैं। बिल्कुल सही। और कोई बोलना चाहेगा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस? यस मैम। चंचल शर्मा फ्रॉम गुना। 2019 की बात है मैम, मुझे मैंने लॉ स्टार्ट के लिए मतलब लॉ करियर के लिए लॉ में एडमिशन लेना चाहा था, तो मेरे एडमिशन में बहुत प्रॉब्लम्स आ रही थी,
इतनी प्रॉब्लम्स आ रही थी कि एक बार एक टाइम मुझे लगा कि अब मेरा होगा ही नहीं, और देन मेरी मम्मी ने मुझसे कहा चल बेटा मैं तेरे साथ चलती हूँ, आज देखते हैं कैसे कंप्लीट नहीं होता, क्योंकि लिस्ट में फर्स्ट लिस्ट में ही नाम आ गया मैम, और एक टाइम ऐसा लग रहा था जैसे लिस्ट में नाम ही नहीं आएगा। तो उस दिन मुझे एहसास हुआ कि जो आपके पास जो एक्चुअल पावर जब साथ चलती है ना, तो कहीं ना कहीं किस्मत बदल जाती है। देन मेरे प्रोफेसर ने कहा कि अगर तुम्हारी माँ यहाँ तक आ गई ना, तो बेटा तुम लॉ कंप्लीट करके ही निकलोगे, क्योंकि ये बहुत बड़ी बात है, जहाँ माँ आती है वहां सब कुछ सही हो जाता है। सो स्वीट। मैंने चैट में देखी थी भारती जी ने बड़े अच्छी खूबसूरत चीजें लिखी हैं। एक लिखा है ये डे टू डे सिनेरियो है, बिल्कुल सही भारती जी, डे टू डे सिनेरियो है। एक दिन ऐसा नहीं जाता होगा जहाँ माँ बेटी, माँ बेटा या हमारा आपस में कोई बहस कहा सुनी ना हो। ये बिल्कुल डे टू डे से आई, बिल्कुल सही लिखा है आपने। और आपने एक बहुत अच्छी बात लिखी है कि दिस जनरेशन ऑफ AI एंड क्लबिंग एंड मे बी दैट्स वेयर द प्रॉब्लम अकर्स। Definitely, that is why we call them Generation Z, right? Gen Z, जो 40% टाइम अपना मोबाइल में लगाती है, और आज के 40% बच्चे 40% टाइम अपना मोबाइल में लगाते हैं, तो ऑब्वियसली उनको चीजें ज्यादा नजर आती हैं, दिखती हैं, वो हमें अपने से समझदार समझते हैं। चलो ये तो है कि क्या बातें हैं, और ये हमारे डे टू डे घर का सिनारियो है जो सब सब एहसास करते हैं, पर इसका सोल्यूशन क्या है? अब इसका सोल्यूशन भी मैं और आप बात करके ही निकाल सकते हैं। मेरे हिसाब से एक छोटा सा टिप है, एक साथ नियमित पारिवारिक भोजन करें, वन मील अ डे टुगेदर इन वन प्लेस, एक डाइनिंग टेबल पे बैठ के अगर हम दिन में एक बार साथ खाना खा सके। कुछ लोग बोलेंगे, और हमने जब शुरू किया था कि लेडीज वर्क कर रही हैं, उनको बाहर जाना है, बच्चों का क्लासेस है, हस्बैंड का दूसरा जॉब है, सबका टाइम अलग अलग है, ये मुश्किल है, पर हम खाना तो शायद एक टाइम फिर भी साथ खा सकते हैं। अगर उसमें कोई चैलेंज है तो बताएं, उसका भी सलूशन निकालते हैं। आप लोगों से सुनकर ही सलूशन निकलेगा। इट्स अ वेरी सिंपल थिंग। टाइमिंग इशू मैम। टाइमिंग इशू, एब्सोल्युटली राइट। डिनर तो लेकिन सब करते ही होंगे ना हम। अगर टाइमिंग इशू है तो हम कम से कम चलिए रोज नहीं, हफ्ते में एक बार साथ में खाना खा सकते हैं, हो सकता है वो? यस मैम, इट्स पॉसिबल। बिल्कुल पॉसिबल। लेकिन इसमें सबसे सबसे टेढ़ी चीज क्या है? ये तो बड़े सुंदर शक्लें दिख रही हैं यहाँ पर, सिर्फ खाना दिख रहा है, यहाँ पे मोबाइल नहीं दिख रहा। आज के टाइम में एक नई चीज और हो गई कि खाना तो हम साथ खा रहे हैं, पर सब अपना अपना मोबाइल लेके बैठे हुए हैं। कोई इधर मोबाइल लेके बैठा हुआ है, कोई इधर कुछ लेके बैठा है, और वो उसके साथ खाना खा रहा है। तो कोशिश ये हो सकती है हमारी कि हम एक गेम की तरह करेंगे, चलिए अभी हम कुछ नहीं करेंगे, लेट्स पुट अ बाउल टुगेदर, एक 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 कटोरा रखते हैं, एक बाउल रखते हैं, उसके अंदर अपने सब मोबाइल रखते हैं, और जो सबसे पहले मोबाइल उठाएगा उसको आज एक चॉकलेट कम मिलेगी, या चलिए चॉकलेट नहीं देना है तो आज वो हमें गाना गा के सुनाएगा, कुछ ना कुछ ऐसा करके जो आपके फैमिली टाइम के लिए मजा भी आए, और मान लीजिए किसने मोबाइल उठाया भी तो आप उसको गाना गाने को बोलोगे या डांस करने को बोलोगे, और वो आप ही की फैमिली को और क्लोज लेकर आएगा। सही बात लग रही है आपको थोड़ी बहुत? हाँ ना मे बी? यस मैम, यस मैम, अ वेरी सिंपल टिप राइट। ओके, इसमें कोई कुछ ऐड करना चाहता है? नहीं तो हम अगले टिप पे चलते हैं। प्रीति जी, व्हाट आई हैड डन व्हेन वी वर इन सिंगापुर एंड आई यूज्ड टू कीप वेरी लेट आवर्स, तो डिनर भले ही नहीं हो, एक डेजर्ट खाते थे सब साथ बैठ के। So sweet. और एक साथ टाइम बिताना है, और साथ में खाने का, भले वो डेजर्ट हो, भले वो चॉकलेट ही क्यों ना हो, भले वो रोज तो आइसक्रीम आप नहीं खाने देंगे ना ठंड में बच्चों को, आई एम सॉरी, आई एम जस्ट किडिंग। तो दैट्स रियली नाइस, दैट्स अ वेरी गुड आइडिया, एंड आई थिंक हम लोग वो तो इतना तो फॉलो कर ही सकते हैं। और अगर वो नहीं हो पाए तो कम से कम एक दिन, हफ्ते में एक दिन जो छुट्टी का दिन है, उस दिन लंच या डिनर प्लीज सब लोग साथ बैठ के, उस दिन फैमिली के फ्रेंड के यहाँ बर्थडे है, मुझे क्लब में आना है, उससे निकाल के अगर सब साथ बैठे खाएंगे तो ही आप अपने आप को उनके क्लोज ला पाएंगे। हमने शुरुआत में बात की थी घर कमरे बढ़ गए हैं, लोग कम हो गए, और डिस्टेंस और भी ज्यादा हो गए। ये डिस्टेंस कम करने का एक छोटा सा तरीका है, ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है। सर ने इतना अच्छा बताया कि चलिए खाने का टाइम नहीं है, चलिए डेजर्ट साथ खाते हैं, कुछ मीठा हो जाए। ओके सर, चलो लेट्स गो टू द नेक्स्ट टिप। और जब हम खाना खा रहे हैं साथ बैठ के, या कुछ भी कर रहे हैं, अगर मान लीजिए इवन बच्चा आपके साथ बैठा है, आप खाना बना रहे हैं, वो ड्रॉइंग रूम में बैठा है, आप किचन में है, धीरे धीरे उनके बारे में जानना चाहें,
उनके फ्रेंड्स क्या है, आप मुझे सही बताइएगा, हैंड ऑन हार्ट, हम लोग क्या हमारे बच्चों के सारे फ्रेंड्स के बारे में जानते हैं, या वो हमें बताते भी हैं, या हम जानने की कोशिश भी करते हैं? तीन सवाल हैं, क्या हम जानने की कोशिश करते हैं, पहला सवाल, दूसरा सवाल क्या वो हमें बताते हैं, और तीसरा सवाल क्या हम जानते हैं? कौन प्लीज कोई बोले तो बहुत अच्छा लगेगा, या आप चैट में डाल सकते हैं, कोई इशू नहीं, मैं चैट पे जा रही हूँ। मैम मेरी डॉटर छोटी है अभी, शी इज जस्ट 9 ईयर्स, और वो मुझे हैबिट है हमारी, वो स्कूल से आके उसके फ्रेंड्स के साथ क्या हुआ वो भी बताती है, उसके फ्रेंड्स के नाम, अगर उनकी फाइट हुई है तो उसने कुछ गलत किया है, तो अभी छोटे हैं तब तक, बड़े होने के बाद नहीं पता, पर अभी तो वो सब बताती है, उसके सारे फ्रेंड्स के नाम, क्या करती है वो सब। अभी मुझे जो जेंजी बच्चे हैं जिन्होंने मेरे को बताया 18 ईयर्स, 12 ईयर्स, 14 ईयर्स, मैं जेंजी बच्चों के बारे में पूछना चाहूंगी, वो बताते हैं कि नहीं बताते हैं? आप लोगों ने चैट में डाला था, क्या वो अपने सब फ्रेंड्स के बारे में बताते हैं आप लोगों को? यस मैम, जब यस मैम प्लीज गो अहेड चंचल जी। मैम जब उनसे पूछते हैं पहले तो थोड़ा सा इधर उधर मतलब बात को टालने की कोशिश करते हैं, फिर हम ना चुप हो जाते हैं कि अगर उसने बताना होगा तो वो खुद बताएगा, फिर धीरे धीरे उसको लगता है कि जब नहीं उनसे पूछते हैं ना तब वो पूछ बताना स्टार्ट कर देते हैं, फिर उसके बाद ज्यादा नहीं पूछना पड़ता कि कहाँ कैसे क्या, तो फिर जब वो स्टार्ट कर देता है बात तो वो अपने आप बता देता है कि ऐसा हुआ ऐसा हुआ, और जब बहुत ज्यादा पूछते हैं तो फिर वो इरिटेट होते हैं, तो इस करके छोड़ देते हैं, एक बार टॉपिक स्टार्ट कर दिया तो उसके बाद सिर्फ उसको सुनना है, वो जितना बताता है उतना। वेरी गुड टिप कि एक बार हमें सिर्फ उसको छेड़ना है, उससे पूछना है। एक्चुअली क्या होता है, हम जैसे बच्चे बड़े होते हैं, जैसे अभी मैम ने कहा था कि बच्चा छोटी है तब तक आके बता रही, पता नहीं बड़े होके बताएगी नहीं बताएगी, और कुछ ने यहाँ पर चैट में लिखा है कि नहीं बताते हैं, होता क्या है कि ये डिस्टेंस बहुत बढ़ जाता है, ना हम पूछते हैं ना वो बताते हैं, तो हमारे पास कोई कॉमन टॉपिक नहीं रहता बात करने के लिए, वो आते हैं हम स्माइल करते हैं, गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग, गुड आफ्टरनून, बाय, हम जा रहे हैं, लेकिन हम बात क्या करेंगे जब उनके फ्रेंड्स के बारे में पूछेंगे, उनके फ्रेंड्स के साथ उन्होंने क्या किया है, उनको क्या करने में मजा आया या क्या करने में तकलीफ हुई, जब तक नहीं पता होगा तब तक हम क्या कर लेंगे, राइट? यस मैम, एंड एग्जैक्टली किसी स्पेशल पर्टिकुलर पर्सन के बारे में आप नहीं पूछ सकते हैं, तो उसके लिए होता है कि तुम्हारे क्लासमेट्स, सीनियर गर्ल्स, जूनियर गर्ल्स, तुम्हारी फ्रेंड्स, कजन सब कैसी हैं, तो उसके साथ साथ वो अगर उसने कोई बात बतानी होती है तो वो बता देता है। सो स्वीट। और कोई कुछ बताना चाहेगा? मैं यहां पर वापस चैट जी, प्लीज गो अहेड। मैम आई एम जेंजी चिल्ड्रन, सो बट मैं कंफर्टेबल नहीं रह समझता अपने घर वालों को सारी बात बताना को, एंड मॉम डैड को कि मेरे फ्रेंड्स कौन है, मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू बता रहा हूं, तो ऐसे ही जी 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 आप कंफर्टेबल नहीं होते, प्लीज वापस थोड़ा सा, मैं आपकी आवाज सुन नहीं पाई, थोड़ा सा जरा जोर से। यस मैम, आई एम नॉट कंफर्टेबल, सो आप जेंजी हैं, आपने खुद नहीं बोला मैं जेंजी हूँ, राइट? आई एम जेंजी। परफेक्ट। सो यहाँ ये नहीं है कि मेरे दोस्त के साथ मैं यहाँ गया, पूरा डिटेल नहीं पता, लेकिन अगर आप अपने दोस्तों के बारे में बताएंगे तो आपके पेरेंट्स को भी एक मौका मिलेगा आपके साथ जेल करने के लिए। मैं ये नहीं कह रही पेरेंट्स आपके फ्रेंड्स की जगह ले लेंगे, मैं आपको ये चीज बहुत ऑनेस्टली बता रही हूँ, फ्रेंड्स की जगह फ्रेंड्स है, पेरेंट्स की जगह पेरेंट्स है, और माँ की जगह माँ है, ये बात हम सब समझते हैं, सब जानते हैं, पर दो तीन चीजें हैं, एक तो फ्रेंड्स के बारे में जानने से दो तीन चीजें कहाँ से आती हैं। पहली चीज, अगर आप कभी घर से लेट आ रहे हैं, भगवान करे सब कुछ अच्छा ही होता है, लेकिन कभी कुछ ऊंच नीच हो जाए तो पेरेंट्स विल नो कि चलो तुम एक्स दोस्त के आओ, अगर मुझे पूछना है तो मैं वहां पूछ सकता हूँ, लेकिन भी रिलैक्स, इनकेस उनको लगता है कि आपका जो सर्कल है उसमें कुछ ऊंच नीच हो सकती है, अगर मान लो उनको फ्रेंड के बारे में कुछ समझ में आए, कुछ सुने, तो वो तुम्हें आके बता सकते हैं। जेंजी है, आई अंडरस्टैंड, कंफर्टेबल नहीं होता है, ये नहीं बात है कि आप बस आईना लेके शुरू हो जाओ कि भाई ये हुआ, मैं यहाँ से वहां गया, वहां से बाइक पे बैठा, बाइक से मैंने उल्टा रास्ते पे गाड़ी चलाई, सॉरी आई एम जस्ट किडिंग, आपके लिए नहीं था, मैं जनरली बोल रही हूँ, और रेड लाइट थी तो उसके आगे भी मैं निकल गया, वो भी नहीं है, बट हाँ ये सब जानने का नहीं बोल, लेकिन अगर आप अपने फ्रेंड्स के बारे में बताएंगे तो वो एक और कॉमन टॉपिक होता है एक दूसरे के बारे में जानने का। इन सब बातों को छोड़ते हैं, मैं पूछती हूँ, आप जेंजी हैं, आपको पता है आपकी मदर की फेवरेट सब्जी क्या है? यस मैम। क्या? बैगन, आलू। अच्छा, आर यू श्योर? यस सर मैम। अच्छा, और
यूजुअली क्या होता है, हम अपना पेरेंट्स को यूजुअली क्या बोलते हैं, मम्मी तो सभी खाती है, मम्मा को क्या अच्छा लगता है, अरे वो तो सारे कलर के कपड़े पसंद करती है, और हम निकाले एंड आई एम सो हैप्पी, जैसे आपने एकदम फटाक से बोला मम्मी को बैंगन पसंद है, दैट्स सो नाइस. लेकिन जहां तक मैं भी जब छोटी थी तो मैं ये सोचती थी मम्मा को क्या पसंद, मम्मा तो ये भी खाती है, वो भी खाती है, फलाना भी खाती है, क्या पसंद है हमें कभी नहीं पता होता. ये कॉमन टॉपिक्स और कॉमन चीजें जब तक एक दूसरे के बारे में नहीं जानेंगे तो परिवार ही नहीं होता है. अग्रीड, मानते हैं इस बात को? परफेक्ट. सो कोशिश कीजिए अपने फ्रेंड्स के बारे में, मैं ये नहीं कह रही अगेन आईना लेके शुरू हो जाए हम, नहीं आईना नहीं दिखाना है, लेकिन फिर भी वो कौन है क्या है उनको भी अच्छा लगेगा, आपको भी अच्छा लगेगा, आपके पास एक कॉमन टॉपिक होगा जिस बारे में आप बात कर पाए, नहीं तो वो दूरियां और बढ़ती जाएंगी जब आपके पास कोई कॉमन टॉपिक बात करने के लिए. एक्चुअली मैं नोएडा में रहता हूँ, मैं आगरा में, मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ, वो टेक साइट डेवलपर, आई एम डेवलपर, SharePoint डेवलपर. या सो सो मैं उनको कॉल पे बताऊँ ये फ्रेंड्स वो फ्रेंड, तो वो भी नहीं समझ पाएंगे, तो इस वजह से मुझे कम्फर्ट भी नहीं लगता किस तरीके से बताया जाए. चलिए कोई नहीं, कोशिश करके देखिएगा, आपको लगता है उनको नहीं समझ में आएगा, लेकिन शायद समझ में आए कि मेरा फला दोस्त है जिसके साथ मैं खाना खाता हूँ, जिसके साथ मैं बाहर जाता हूँ, मेरा फला दोस्त है जो मेरा बहुत ख्याल रखता है, आप दूर बैठे हो पर वो ख्याल रखता है, तो मैं फैमिली को मिस कम करता हूँ. आपको लग रहा है शायद वो ना समझ पाए, लेकिन शायद वो समझे. और अगली बार जब आप घर आए, घर से यहाँ आए वापस नोएडा, तो एक डब्बा लड्डू के बदले दो डब्बा लड्डू भेजे मम्मा साथ में. If you don't mind, can I take half a minute here? Sure, sir. I am like, this is a discussion again. I am just wanting it to be very open. Jitna log discuss karenge, utna maza aega. So this I learned from my students. Ab log jo classes chalate hain, apne, most of them are from Gen Z and very few, and the working professionals are 90% of them are millennials. तो एक और हम लोग चैट जीपीटी भी एआई भी पढ़ाते हैं, बिकॉज़ इफ यू कांट किल देम जॉइन देम, राइट? यस, एब्सोल्युटली. अभी बिल्कुल आपने जिस तरह हिंट किया है ना, आगे हम उस पे आने वाले हैं, और तब मैं जरूर चाहूंगी कि आप उस पे और चाइम इन करें, मजा आएगा फिर. और उसमें एक छोटा सा है जेन जी के बारे, जेन जी के लोगों के लिए, कि ठीक है बिल्कुल सही है कि आपके मम्मी पापा शायद आपको उतना समझ नहीं आते हैं, लेकिन अगर आप माहिर हैं सोशल मीडिया में, चैट जीपीटी देख रहे हैं, एआई को कर रहे हैं, तो एआई में बहुत सिंपल है, एआई वही बन जाता है जो आप उसको बनाना चाहते हैं. तो एक सिंपल सा कमांड दीजिए, आई वॉन्ट टू एक्सप्लेन वॉट आई एम डूइंग टू अ सिक्स ईयर ओल्ड. अपनी मदर को छह साल का तो सोच सकते, उतनी तो बुद्धि है. और फिर आप बताइए ना आप क्या काम करते हैं, या आपका दिनचर्या क्या है, वो आपको बहुत सिंपल हिंदी में भी बना के देगा, गुजराती में बना के देगा, जो आपका लैंग्वेज है उसको घोंट के जाके बताओ. बट वन थिंग आई एम टेलिंग यू भैया, पैसे तो फादर मदर ही दे रहे हैं ना, उनकी बुद्धि आप लोगों से अभी तक तो फिलहाल थोड़े आगे ही जा रही है, वर्ल्ड इन नॉलेज थोड़े आगे ही जा रही है. जितना शेयर करेंगे उतना हो सकता है आपको फायदा हो, और फायदा नहीं हो तो नुकसान तो नहीं होगा, इतना तो गारंटी है. बिल्कुल सही बात बोली आपने, बिल्कुल सही बात बोली आपने, और मैंने आगे बिल्कुल आपने एकदम सही नस पकड़ी है जेंजी की, और अभी हम आगे चलेंगे. तो लेकिन अगेन जो जेंजी यहाँ पर है, आप उनसे बात कर रहे थे, मैं आई डोंट वांट टू टर्न यू डाउन, आई डोंट वांट कि आप सोचे अरे तो मेरे पर दम से वो आ गए, नहीं, वी जस्ट ट्राइंग टू सी कि कैसे सोल्यूशन हो सकते हैं दोनों तरफ से, ताकि दोनों एक दूसरे के करीब आए. दूर जाने के लिए तो बहुत से तरीके हैं, लेकिन पास आने के लिए कुछ नुस्खे हैं, उसका इस्तेमाल करना है हमें. करेक्ट सर, जो नोएडा से बोले थे उनसे बात कर रही हूं. यस मैम, यस. चलिए नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं. अपन इज वांटिंग टू जस्ट वांट टू टेल यू वन मिनट सर, मनीषा, मनीषा प्लीज, मनीषा जी बोलिए. सॉरी, या गो अहेड, कैन आई हैव 1 मिनट ओनली प्लीज? श्योर श्योर, प्लीज गो अहेड सर. प्रीति मैम, वी हैव ओनली 5 मिनट बिकॉज़ वी हैड a very short time period slot. So can we have around 5 minutes more only? So can we continue without any questions? We can take questions after in a feedback form or that thing only. So chali, in interest of time, let's quickly go to the next topic, please, and then I'll just try to cover a few tips. Ko hume nahi chhodna chahiye. Because we have, so, we want only you. Fair, no problem. So let's take it ahead. So ek aur tarika hai, games. सबको साथ लाने का माध्यम एक ही है. आईपीएल में अलग अलग देशों के लोग एक साथ खेलते हैं और हम सब बैठ के उनको देखते हैं और चीयर करते हैं.
जब फैमिली भी साथ में बैठे खेलेगी, जेंगा खेलेगी, लूडो खेलेगी, उनो खेलेगी, लूडो पुराना हो गया शायद, उनो भी नया है, तो जब आप सब लोग साथ में बैठ के वो खेलेंगे तो जो आप जोर से हंसेंगे और जो आप साथ चीजें करेंगे, कुछ लोगों को बहुत आर्ट एंड क्राफ्ट का शौक होता है, कुछ को कुकिंग का शौक होता है, ये सब चीजें साथ की जा सकती है अलग अलग करने के बदले। मैं टाइम को वो करने के उसमें आई क्विकली कवर अप 2-3 पॉइंटर्स। तो ये छोटा सा माध्यम है जहां से दूरियां नजदीकियों में तब्दील हो जाएंगी। आप अगर सोचते हैं सही है तो बस चैट बॉक्स में यस लिख दें जब तक हम अगले टिप की तरफ जाते हैं। यस मैम, परफेक्ट। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, हम एंड ये मैं जेंजी आपके लिए बोल रही हूँ कि आप लोगों की तरफ से बोल रही हूँ, हमारे पेरेंट्स का मतलब हम लोगों का, मिलेनियल्स का या जनरेशन एक्स का एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है कि हम सोचते हैं बच्चों को हम डांट सकते हैं, हम जोर से बोल सकते हैं। नहीं, रिस्पेक्ट गोज बोथ वेज, आदर दोनों तरफ से चाहिए। एंड ये आप लोग अपने अंदर झांक के देखिएगा, देखिए बच्चा भी उतना ही एक हार्ड मास का इंसान है जैसे हम भी एक हार्ड मास के इंसान है, उसके में भी उतना छोटा सा प्यारा सा दिल है, उसको भी कहीं हर्ट होता है अगर हम उसके फ्रेंड्स के सामने या किसी के सामने उस पर जोर से चिल्लाते हैं, उसका भी मोरल डाउन हो जाता है, उसका भी कॉन्फिडेंस गिर जाता है, राइट? सो ये चीज जब भी अगली बार अपने बच्चे को आप जोर से बोले, जब भी आप सोचिएगा कि इससे कहीं उसका थॉट प्रोसेस चेंज तो नहीं हो रहा है, कहीं उसका मोरल तो नहीं डाउन हो रहा है। अगर आप रिस्पेक्ट करेंगे तो आपको भी रिस्पेक्ट मिलेगा, अगर आप अबे बोलेंगे तो आपको तबे मिलेगा, अगर आप बोलेंगे तो आपको आप ही मिलेगा। सोचिएगा इस बारे में, आई लिव यू विद दैट थॉट। एंड यस, देख के मुझे लग रहा है कि आप इस टिप से भी हूबहू हैं। लेट्स गो टू टिप नंबर 5। सबसे इंपॉर्टेंट जो मैंने आपको शुरू में कहा था कि हम गेम खेलते हैं, साथ में कुकिंग करते हैं, छोटी छोटी चीजें हैं, घर में डस्टिंग सभी करते होंगे, वाई नॉट इन अ सैटरडे और संडे बोले चलो आज ये अलमारी हम साथ में जमाते हैं, चलो आज ड्राइंग रूम की सफाई हम करते हैं। एंड जरूरी नहीं कि वो लड़का लड़की, मैं तो विश्वास ही नहीं करती, मैंने पहले कहा था डाइवर्सिटी इंक्लूजन, सबको साथ लेके चलना है, मुझे लड़का हो या लड़की हो साथ में लेके हम गार्डनिंग करें, हम किचन में जाएं, हम कोई घर का चीज सलीके से रखें, उसमें होना क्या, उसमें डिस्कशन होने, मोबाइल दूर रहना है, आपका ओपन डिस्कशन होना है, लर्निंग होनी है, स्किलिंग होनी है। और बहुत इंपॉर्टेंट, अगली बार आप बोले कि भाई तुम्हारी जिम्मेदारी कि हमारी जेंजी के लिए कभी गेस्ट आएगा तो प्लेट्स लगाने का काम तुम्हारा, कुछ बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने की कोशिश करें कि चलो कोई नहीं, दरवाजा आप खोलोगे जब हम लोग ये चीज कर रहे होंगे, मेरा कॉल चल रहा है, मैं ऑफिस जा रही हूँ, आजकल वर्क फ्रॉम होम है, तुम्हारी जिम्मेदारी ये करने की, मम्मा नहीं है या पापा मीटिंग में है, मम्मा पापा दोनों मीटिंग में, पानी आप लेके आओगे, कुछ कुछ इंपॉर्टेंट रिस्पॉन्सिबिलिटीज दें। आपको लगता है आपका बच्चा कुछ और बड़ा हैंडल कर सकता है तो उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी उनकी शोल्डर पे डालें, बच्चा ना समझे उनको। जिस दिन आपने ये हुआ ना, तो ये जो जेंजी हमारे बोल रहे थे अभी कि मम्मा नहीं समझेगी, मम्मा बहुत कुछ समझेगी फिर, राइट? एंड अगेन इंटरेस्ट ऑफ टाइम, लेट्स गो टू टिप नंबर 6। जादू की छप्पी सबने सुनी होगी, राइट? मुन्ना भाई yes, एक yes, जादू की छप्पी हर चीज सॉल्व कर देगी। आपके इस चक्कर से मुझे दिख रहा है आप कितना मिस कर रहे हैं मदर को। क्या है कंप्लिकेशन के कारण और ज्यादा ही कुछ होने लगा मैम। मैम यू आर ऑन म्यूट। प्रीति मैम यू आर ऑन म्यूट। ये सब आई है, यू आर ऑन म्यूट एक्चुअली। प्रीति मैम यू आर ऑन म्यूट। प्रीति मैम यू आर ऑन म्यूट। Looks like okay. I am unmuted now. So let's go to tip number 7 now. सबसे important जो हमने सारी बातें की, उन सब को मिला के हमें अपने experience से कोशिश करना है। कोई आपको ज्ञान नहीं देने आने वाला। मैंने जो बोला वो 6-7 टिप है। आप अपने बच्चों को बेहतर जानते हैं, मुझसे बेहतर आप जानते हैं, आपके ग्रैंड पेरेंट से ज्यादा आप बच्चों को जानते हैं। आप अपने experiences का इस्तेमाल करें, उसको ये ना बताएं कि मैंने मेरे जमाने में ये किया था इससे तुम ये करो। नहीं, हर इंसान अलग होता है। जैसे मैं होंगी वैसे मेरी बेटी नहीं होगी, जैसे
आप होंगे वैसे आपके बच्चे नहीं होंगे, हर इंसान अलग होता है और आपने उसको शुरू से बड़ा किया है. सो आई थिंक यूज दैट एंड डोंट थोपोफाई योर एक्सपीरियंस. ये मैंने बहुत बहुत वो बात बोली है, मैं ऐसी थी तो तुम्हें ऐसा करना है या मैं ऐसा था तुम्हें ऐसा करना है, ये छोड़ दो क्योंकि हर इंडिविजुअल इंसान है. जेंजी नोएडा वाले सर बात मानते हैं इस चीज की? अगर पेरेंट्स यू एग्री राइट? यस मैम आई विल एग्री विद यू मैम. ये वाली टिप मुझे बिल्कुल सही लगी. अपने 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 सपने थोपने नहीं चाहिए, उन्हें उनके सपने देखने का मौका देना चाहिए. सपने ही नहीं और अपनी कोई भी चीज, आप मतलब अपनी चीजों को मत थोपे, चीजों को नरिश करें, उस तरफ लेके जाएं. डिस्कशन जो मैंने शुरू में कहा था, डिस्कशन उस तरीके से करें. साथ खेलोगे, एक दूसरे के बारे में जानोगे तो आप डिस्कशन को मोड़ सकते हो, लेकिन थोपो मत. उसको बार बार मत बताओ मैं ये थी तुम ये हो. बचपन में हमने एक जोक सुना था कि वो रिपोर्ट कार्ड बच्चा लेकर आया था अपने पापा के पास साइन कराने के लिए. पापा इज वेरी एंग्री कि इतने खराब मार्क्स आए. बहुत देर तक मैं ये था मैं वो था, थोड़ी देर बाद पापा को पता पड़ा रिपोर्ट कार्ड तो उनका था. सो एनीवेज वो सिर्फ एक जोक था, लेकिन आई एम जस्ट ट्राइंग टू जस्ट किड अराउंड विद इट ताकि थोड़ा सा मुस्कुराहट भी दे सकूं. एंड लास्ट टिप पे हम आते हैं, टेक्नोलॉजी को मित्र बनाए. ये चीज जो सर ने टच बेस की थी मैंने आखिरी में रखी थी कि टेक्नोलॉजी इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग जिसको हम अपना एक माध्यम बना सकते हैं. अगर छोटे बच्चे हैं मोबाइल यूज करें तो एक रिस्ट्रिक्टेड करके ऑप्शन होता है फेसबुक इंटरनेट पे गूगल पे, आप पेरेंटल कंट्रोल डाल सकते हैं. यूज दैट टेक्नोलॉजी. जेंजी अपने पेरेंट्स के करीब आने के लिए यूज एआई, जैसे सर ने बहुत अच्छे से बोला था. तो ये टेक्नोलॉजी हमारा दोस्त बनाएंगे ना तो हम काफी कुछ आगे निकल पाएंगे इसके लिए. सो इस चीज के बारे में बहुत ध्यान से सोचें एंड टेक्नोलॉजी को मित्र बना के जैसे आज हमारा जूम कॉल हो रहा है वैसे हम चीजों को आगे ले जा सकते हैं. आई नो मैंने कुछ टाइम थोड़ा ज्यादा ले लिया है शायद, तो लेट्स गो टू द लास्ट स्लाइड. नॉट एट ऑल, यू आर डूइंग फाइन. ऑलराइट, सो दिस इज माय फैमिली, माय डॉटर, माय लाइफ एंड उसकी तरफ से, मेरी तरफ से, ट्रांस ओशियाना की तरफ से और सबकी तरफ से विश यू वेरी हैप्पी मदर्स डे टू ऑल ऑफ यू वंस अगेन. थोड़ा आखिर आखिर में ट्रेन थोड़ी भागी बट आई होप आपने वो भावनाओं को समझा होगा और आप उस टिप से आगे लेके जाएंगे चीजों को और वो जो डिस्टेंसेस बहुत है उसको थोड़े शॉर्ट करके करीब लेकर आएंगे. जी मैम. यस मैम. परफेक्ट, बैक टू यू सर. वास्तु कैन यू प्लीज पिन प्रीति जी ऑन सो दैट यू नो एवरीबॉडी हैज द बेनिफिट ऑफ सीइंग हर हु इज द पर्सन हु हैज एक्चुअली प्रेजेंटेड. सो एंड इट्स अ वंडरफुल प्रेजेंटेशन, इट वाज अ ग्रेट प्रेजेंटेशन. And it was so to the point. And Preeti, you, I can see the hard work that you have done. ऐसे आके आपने भाषण नहीं दिया, वो भी बहुत बेहतरीन होता है, बहुत अच्छा होता है. लेकिन आपने मेहनत की, आपने slides बनाए. तो this shows the respect that you have given to people. And I think that's a great thing. तो जो लगे हुए हैं, आप लोग सब successful हैं. But हो सकता है प्रीति जी आज की तारीख में हम लोग से थोड़ा ज्यादा successful हैं. तो मैं चाहूंगा कि आप लोग भी थोड़ा स्पेशली जो यंगस्टर्स हैं वो सीखें कि उन्होंने दूसरों को कितना रिस्पेक्ट दिया. वो पूरा काम करके आई थी, प्रेजेंटेशन बना के आई थी, अपना स्पीच तैयार करके आई थी. शी केम ऑन टाइम एंड शी वाज ऑन टाइम, शी वुड हैव बीन फेनोमिनली ऑन टाइम. लेकिन हम लोग का पार्टिसिपेशन ज्यादा था, शायद मेरे को ज्यादा बोलने की आदत है तो मैंने कुछ ज्यादा बोला. सो दूसरों के लिए जो अभी अपना करियर चला रहे हैं, आगे देख रहे हैं, These are some learning points. माँ के बारे में, मदर्स डे के बारे में तो हमने सुना ही सुना, लेकिन मैं चाहूंगा कि दूसरी जो चीजें हैं, which a successful person has shown to you, the power of education, the power of presentation, the power of hard work, please think about it. थोड़ा सोचिए, शायद सही हो तो लीजिए, सही नहीं हो तो आप जो कर रहे हैं वो कीजिए, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है. बट एक सोचिए जरूर, एक पांच मिनट उसके बारे में सोचिए जरूर. सो दैट्स ऑल फ्रॉम माई साइड प्रीति. Thank you very much for your time. Thank you so much, sir. Graciousness. So nice of you. Really appreciate it. And thanks everyone. Thanks everyone to be, I think I'm again, thanks everyone. आप लोगों ने अपना वक्त दिया और हम इन बातों को डिस्कस कर सके. सात टिप से जो आपको अच्छी लगे आप लीजिए और अगर आपकी लाइफ में दूरियां कम हो जाए तो आई थिंक आई एम सक्सेसफुल. Thank you, ma'am. Thank you, Preeti. Let's all give a thumbs up, guys. You can give a thumbs up. Also, I would like to invite Jayesh sir for vote of thanks to Preeti ji. Jayesh sir, if you are here,
request you to, yeah. Thank you so much for your valuable time, Preeti Thakuria ma'am, as well as my all team, specifically for Aarti, Vastu, Jaya, and lot many people I have with them, my team. Thank you so much, and thank you, Inder sir. आपने बहुत अच्छा valuable time निकाला हमारे लिए. मैं बताना चाहता हूँ expressions के बारे में थोड़ा सा. अगर यहाँ पे सब लोग अभी available है, please leave मत कीजिए. हमारे पास कुछ वक्त है. Expressions English communication classes एक ऐसा version है जो 2018-19 में कोविड के दौरान निकला, और इंग्लिश कम्युनिकेशन क्लासेस का एक छोटा सा सपना आज एक बहुत बड़ा वटवृक्ष बन चुका है. एक दो तीन लोगों के काम करने के बाद में आज एक बहुत बड़ी कंपनी के रूप में आया है. और इंदर सर, सुमन सर, आभा मैडम एंड लॉट मेनी पीपल्स आर इन्वॉल्व नाउ इनटू दिस पर्टिकुलर पॉइंट. और खूब सारे खूबसूरत कोर्सेस महिलाओं के लिए, कामकाजी महिलाओं के लिए, गर्ल्स के लिए, स्टूडेंट्स के लिए, और भी जो लोग हैं अंग्रेजी सॉफ्ट स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम, टेक्निकल प्रोग्राम्स के साथ में एक्सप्रेशंस इंग्लिश कम्युनिकेशन क्लासेस ऑनलाइन सिस्टम के साथ चालू हुआ है. मैं आपको एक बात और चाहूंगा कि ये एक ऐसे छोटे छोटे कैप्सूल कोर्सेस हैं जो बहुत मिनिमम प्राइस के अंदर या मिनिमम फीस में रखे गए हैं, हर व्यक्ति की अफोर्डेबल कॉस्ट में रखे गए हैं. अभी हमारे साथ लीजा नहीं है, नहीं तो वो भी आपको बताती कि बहुत सारे कोर्सेज जो हैं वो किस तरह के कोर्सेज है. एज वेल एज हमने लगभग 2018-19 से लेके अभी तक पूरे फीमेल कम्युनिटी को, वुमेन कम्युनिटी को इंग्लिश में स्किल्ड किया है, और बहुत अच्छे से किया है. हम हर तीन तीन दिन की इनकी क्लासेस, फ्री क्लासेस देते हैं, और बहुत मेहनत हमारी टीम करती है, स्पेसिफिकली आरती, जया एंड जो मेरे टीम में पीछे वो, उसके बाद में फिर वास्तु है, डिजाइनर श्रुति है, ये लोग बहुत मेहनत करते हैं पीछे. आज भी इन्होंने बहुत मेहनत करी है. बहुत शॉर्ट पीरियड में आज 80 लोगों को लेकर आना, एक साथ गैदर करना, इट्स वेरी डिफिकल्ट. हाँ, आई एम सो सॉरी, गुरजीत मैडम इज ऑल्सो हियर. गुरजीत, आई एम सो सॉरी, मैंने आपका नाम दे लिया, मुझे माफ करना. हाँ ठीक है, बट प्रीति मैम, ये हमारा एक कोर्स है, तो आप चूंकि एक्सटेंशन में काम करती हैं, और बाद में ऐसी मालूम पड़ा मेरा लालच थोड़ा बढ़ जाता है कोई चीज के साथ में आता हूँ, तो मैं बहुत लालची किस्म का, तो कभी आपके साथ एक छोटी सी मीटिंग भी करेंगे, और अगर जब भी आप इंदौर आए तो मेरे ऑफिस, हमारे ऑफिस जरूर आइए, और वहां हम बैठेंगे, और कुछ अच्छे कोर्सेज जो आपके साथ हम कहीं एसोसिएट कर सकें, आपका हम कहीं उपयोग कर सके, उपयोग बोल रहा हूं तो कर सके, उसके लिए मुझे अच्छा लगेगा. और इस टीम के लिए आपने बहुत हमारे लिए काम टाइम निकाला, खास करके उन बच्चों के लिए जो यस मैम कर रहे थे. मैं दिल से कह रहा हूं, वो व्यक्ति जो यस मैम कर रहा था, somebody has written over here, मेरी माँ नहीं है, मेरे को ओम व्यास की एक बात याद आती है, जिन्होंने अपनी कविता के अंदर कहा था कि सबसे खुश नसीब वो लोग हैं जिनकी माँ होती. तो सच में कह रहा हूँ, आप सच लोग बहुत अच्छे लोग हैं, बहुत बहुत अच्छे लोग हैं. We have all today's Mother's Day, हम सबकी माँ है, हम सबके परिवार है. Happy Mother's Day to all of you. Thank you so much. Thank you so much. थोड़ा सा इमोशन आ जाता है. Thank you so much. Thank you so much. हर इंसान की जिंदगी में वह सबसे खास होती है, दूर होते हुए भी वह दिल के पास होती है, जिसके सामने मौत भी अपना सिर झुका दे वह और कोई नहीं बस माँ होती है. सो विश ऑल ऑफ यू अ हैप्पी मदर्स डे, ऑल द मदर्स जिन्होंने हमारे साथ आज ज्वाइन किया था, एंड एवरीवन थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग विद अस. तो प्रीति ठाकुरिया नाम से आप अगर इंस्टाग्राम पे सर्च करेंगे तो उनकी खूब सारी मस्तियां आपको दिखेंगी उनके परिवार के साथ में, और वो अपने काम के साथ साथ किस तरह अपने पैशन को भी जीतती हैं,
वो सीखने के लिए जरूर उनसे मुझे आप सब लोग उनसे कनेक्ट हो सकते हैं। इंस्टाग्राम का उनका अपना एक चैनल है, उस पर आप जाकर के और उनसे बात भी कर सकते हैं। और अब तो हमारे साथी भी हैं, तो कभी भी आप लगे तो बिल्कुल आप उनसे मुलाकात भी कर सकते हैं, जो इंदौर में है या बॉम्बे में कहीं पे भी है। थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच। बाय बाय। हैव अ ग्रेट टाइम। थैंक यू।